दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल ग्लोबल फैक्ट में। दोस्तों क्या आपको पता है आपके छींकने से आपकी मौत भी हो सकती है, या ये कि एक देश ऐसा भी है जहां पर मेहमानों का स्वागत जीभ दिखाकर किया जाता है, या फिर यह कि दुनिया में एक ऐसा रेस्टोरेंट भी है जो शौचालय पर भोजन परोसता है। दोस्तों इस वीडियो में आप ऐसे ही गजब फैक्ट्स के बारे में जानेंगे, इसलिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फैक्ट नंबर 10। दोस्तों जब कोई पेरिस घूमने के लिए जाता है तो वो एम्फिल टावर की फोटो लेना नहीं भूलता। दिन के समय तो टावर की तस्वीरों को कोई भी क्लिक करके बेच सकता है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि रात में टावर की तस्वीरें क्लिक करके बेचना गैर कानूनी है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इमारत के शाम के प्रकाश शो के अधिकार उस कलाकार के हैं जिसने इसे बनाया है, इसलिए इस छवि को फ्रांसीसी कानून के तहत संरक्षित किया गया है। फैक्ट नंबर 9। दोस्तों क्या आपको पता है कि YouTube पर इतने वीडियो हैं कि अगर आप हर एक को देखना चाहेंगे तो आपको 1000 साल से अधिक का समय लगेगा। फैक्ट नंबर 8। दोस्तों सूडान की मशहूर मॉडल नैकिम दुनिया की सबसे काली त्वचा वाली महिला है। इनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। दोस्तों इनसे हमें सीखना चाहिए कि रंग सब कुछ नहीं होता, टैलेंट से आप लाखों लोगों के दिलों में राज कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 7। दोस्तों इस फैक्ट को जानकर आपको बड़ी हैरानी होगी कि अगर आप पृथ्वी पर पाई जाने वाली सभी चींटियों का वजन कैलकुलेट करते हैं तो वह धरती पर रहने वाले सभी मनुष्यों के बराबर होगा। फैक्ट नंबर 6। दोस्तों ताइवान में एक ऐसा रेस्टोरेंट है जहां पर अगर आप खाना खाने जाते हैं तो आपको बर्तनों की जगह टॉयलेट सीट पर खाना खाने को मिलेगा। नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप ऐसे रेस्टोरेंट में जाना चाहेंगे। फैक्ट नंबर 5। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि आप लोगों के पास जो मोबाइल होता है उसमें साल भर में कितनी बिजली खर्च हो जाती है? दरअसल आपको बता दें, औसतन एक मोबाइल फोन को चार्ज करने का खर्च एक साल में 8 से 28 रुपए तक आता है। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों आमतौर पर हम अपने मेहमानों को हाथ जोड़कर उनका स्वागत करते हैं, पर तिब्बत में मेहमानों का सम्मान जीभ दिखाकर किया जाता है। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों आप लोग अगर फुटबॉल खेलने के देखने के भी शौकीन होंगे तो आपने फुटबॉल के महान खिलाड़ी कहे जाने वाले लियोनेल मेसी के बारे में तो सुना होगा। अगर नहीं तो हम आपको बता दें बेहतरीन फुटबॉलर हैं। इनकी फैन फॉलोइंग को देखते हुए अर्जेंटीना देश की सरकार ने एक नियम बनाया है कि देश में कोई भी अपने बच्चे का नाम मेसी नहीं रखेगा, क्योंकि सरकार को डर था कि भविष्य में मेसी नाम के कितने बच्चे हो जाएंगे कि उनका पहचान करना मुश्किल हो जाएगा। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों आप सभी ने यह तो सुना होगा कि डायनासोर कई हजार सालों पहले इस धरती पर रहा करते थे, पर क्या आपको पता है डायनासोर जब पृथ्वी में थे उससे लगभग 120 मिलियन साल पहले से कॉकरोच इस धरती पर हैं। दोस्तों फैक्ट नंबर 1 से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बगल में लगे बेल आइकन को दबा लें, जिससे आपको हमारे चैनल से जुड़ी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों यदि आप एक छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो आप अपने सिर या गर्दन की रक्त वाहिका को तोड़ सकते हैं और इससे आपकी मौत भी हो सकती है।